हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों देख सकते हैं मेरे पास ये टकाई का TKI 777 मेरे पास है कि होम थिएटर रिपेयर होने के लिए आया है। इसके अंदर जो प्रॉब्लम है दोस्तों, नो साउंड की प्रॉब्लम, मतलब इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा। जैसे आप देख सकते हैं ये 5.1 है। यहाँ पे देखिए, ये ये 5.1 है। यहाँ पे 4 स्पीकर आउट होते हैं, 5 स्पीकर आउट होते हैं और इसका एक बेस है अंदर। तो दोस्तों ये मेरे पास रिपेयर होने आया है नो साउंड में इसमें काफी ज्यादा छेड़ाखानी करी गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं निशान भी बने हुए हैं और ये मतलब कई मिस्त्री ने जो है ना छेड़छाड़ दिया ज्यादा ही। अब इसके अंदर ऐसा क्या फॉल्ट हुआ होगा जो दोस्तों मेरे पास आया है नो साउंड की प्रॉब्लम में। चलिए दोस्तों रिपेयर करते हैं। सबसे पहले मैं सेट को ऑन करके फॉल्ट दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ से प्लग लगाया मैंने, स्विच बोर्ड में यहाँ से ऑन किया। ऑन करने के बाद दोस्तों एक कोई भी इसमें से एक स्पीकर आउट, ये जो 5 स्पीकर लगते हैं यहाँ पे, किसी में एक स्पीकर में लगा देता हूँ। और मेरा ये स्पीकर भी चालू है, ठीक है। मैं यहाँ पे एक स्पीकर में लगा दिया। तो मैं यहाँ से बैक साइड पे आ जाता हूँ और मैं सबसे पहले यहाँ पे स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ इसको। देखिए स्टैंड बाय मोड में। तो स्टैंड बाय मोड में करने के लिए इस बटन को दबाना होगा टेढ़ा सा, तो ऑन हो जाएगा। ये काफी ज्यादा ये खराब हो जाते हैं जब भी। देखिए ऑन हो गया। अब मैं इसको ऑक्स मोड पे लेकर आता हूँ। ये देखिए ऑक्स मोड पे आ चुका है। आप पास से देखिए, ये देखिए ऑक्स मोड पे आ चुका है, ठीक है ना। ये ऑक्स मोड पे है और यहाँ से ये वॉल्यूम है इसकी, ये देखिए वॉल्यूम भी बढ़ी हुई है। अब मैं यहाँ पे दोस्तों ऑक्स मोड के लिए सबसे पहले क्या करूंगा, इस तरह की लीड लूंगा। उसे देखिए कहाँ कनेक्टर होगा, आ जाइए। ये देखिए, यहाँ देखिए, ये देखिए दोस्तों यहाँ पे, ये देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे लेफ्ट और राइट, और यहाँ पे एंटीना। और ये है ये फ्रंट लेफ्ट सेंटर वेंटर, इनको छोड़ के लेफ्ट और राइट पे लगाना है आपको। तो यहाँ पे अपनी एक लीड लगा देनी है, यहाँ पे इस तरह से लीड लगा देनी है। ये लग गई, ठीक है। और ये अपने मोबाइल में अंदर लगा लेनी है कोई से भी जिससे आप सॉन्ग प्ले करना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पे लगा दी है और मैं यहाँ से NCX सॉन्ग एक प्ले कर देता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे साउंड भी फुल कर रखा है, ठीक है ना। और लीड लगी हुई है, देख सकते हैं कोई भी साउंड नहीं है, ना बेस में और ना ही हमारे कोई से सैटेलाइट स्पीकर में। देखिए, ये देखिए, यहाँ देख लीजिए, आप लीड को देख लीजिए। यहाँ पे देखिए सभी लीड में लगा लगा के दिखा रहा हूँ मैं। ये देखिए, चलिए कोई से मैं लगा के छोड़ता हूँ। तो दोस्तों कोई भी साउंड नहीं आ रहा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉल्यूम भी दोस्तों मैं बढ़ा दे रहा हूँ, देखिए, ये देखिए कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो चलिए दोस्तों अब रिपेयर करते हैं, इसे खोलते हैं। काफी समय हो गया दिखाते हुए फॉल्ट को। अब यहाँ पे सबसे पहले हमें खोलना होगा सिस्टम को। तो सिस्टम को ऐसे खोलते हैं। इसमें 3-4 पेज लगे हुए क्योंकि ऐसे ही ले आए हैं ग्राहक मेरे पास। जो भी है देखते हैं अब। तो दोस्तों जो भी चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और वीडियो को अगर पहली बार देख रहे हैं जो बंदे, वो सब्सक्राइब जरूर करना। और वीडियो को एक लाइक जरूर करना जब आपको रिपेयर करके दिखा दें, ठीक है ना। पहले लाइक नहीं मांग रहा क्योंकि मेहनत करेंगे, आपके सामने होगा जो भी होगा। अभी देखेंगे कैसे कैसे क्या चीज होगा इसके अंदर। तो यहाँ से इसको हम खोल लेते हैं। तो सबसे पहले आपने खोल लिया। सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे कोई तार वार तो नहीं टूटा हुआ है। आप देख सकते हैं सारे जो वायर हैं बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल ठीक है। और कनेक्टर भी यहाँ पे देखिए बिल्कुल फिट है, ट्रांसफार्मर भी फिट है, देख सकते हैं फिजिकली कहीं से जला हुआ भी नहीं है, सारे तार लगे हुए हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हमें क्या करना होगा, देखिए यहाँ पे नो साउंड की प्रॉब्लम है। तो दोस्तों सबसे पहले ऐसी कंडीशन में दोस्तों हमें देखना होगा ये आईसी वाईसी फट फुटा तो नहीं रही है, ठीक है ना। तो आईसी तो यहाँ पे देखिए किसी ने जंपर वंपर लगा रखी है। यहाँ पे हम ये पिन नंबर कौन सी लगा रखा है, 11111 पिन पे ये दोस्तों जंपर लगा रखा है। चलिए यहाँ से कोई बात नहीं। अब यहाँ से एक बार हम ऑडियो चेक कर लेंगे कि ऑडियो बननी है नहीं बननी है। यहाँ से ऑडियो देखेंगे, यहाँ से ऑडियो ही नहीं बननी है कुछ भी, देखिए। और बेस वाले साइड पे देखें यहाँ पे 5 आईसी लगी हुई है, 1 2 3 4 5 5 आईसी लगी हुई है। 1 2 यहाँ पे 2 क्या लगा हुआ है देख सकते हैं। यहाँ पे 2 ट्रांजिस्टर लग रहे हैं और ट्रांजिस्टर लगने के बाद यहाँ पे एक कनेक्टर लगा हुआ है और कनेक्टर है बेस का, यानी कि यहाँ पे जो बेस लगी हुई है, ये देख सकते हैं यहाँ बेस लगी हुई है। तो यहाँ पे बेस का जो कनेक्टर है, यहाँ पे मतलब इतना जो सेक्शन है एम्पलीफायर सेक्शन, ये बेस का है। तो इस पर ऑडियो देखते हैं, ये देखिए इस पर ऑडियो है, यहाँ पे कहीं पे ऑडियो बोल रही है, ये देखिए, ये देख सकते हैं, ठीक है साउंड आ रहा है यहाँ। ये देखिए, ये देखिए स्पीकर को देखिए, ये देखिए, ये देखिए। यानी कि दोस्तों जो यहाँ से साउंड वाउंड है वो बिल्कुल सही बनना है। यहाँ से
ऑडियो सेक्शन की तो कोई दिक्कत नहीं है इसकी, मतलब ऑडियो सेक्शन मतलब यहाँ से जो ये एम्पलीफायर चैनल है इसकी तो कोई दिक्कत नहीं है, बेस चालू है। लेकिन जो मैं यहाँ पे पिन नंबर 1 पे हाथ लगा रहा हूँ, स्पीकर जो लगा हुआ है इस पे कोई साउंड नहीं आ रहा। तो अब हमें सबसे पहले ये देखना होगा कि दोस्तों यहाँ पे आईसी पे वोल्टेज वगैरह हमारी सही बननी है या नहीं बननी है, और बन नहीं रही है तो क्यों नहीं बननी, और बननी है तो कितनी बननी है, वो सारी चीज देखनी पड़ेंगी, और कितनी आनी चाहिए। तो सबसे पहले हमें लेना होगा एक मल्टीमीटर। तो हमने ले लिया दोस्तों मल्टीमीटर, यहाँ पे आप देख सकते हैं मल्टीमीटर ले लिया, और ये ऑटो मोड पे है। सबसे पहले आप देखेंगे कि दोस्तों इसकी पावर सप्लाई है कहाँ पर। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये देखिए, यहाँ से देखिए, यहाँ पे एक जंपर लगा हुआ है, ये यहाँ पे आ रहा है, एक जंपर लगा हुआ है यहाँ पे आ रहा है, और ये देख सकते हैं पिन नंबर दोस्तों 5 पे, ये देखिए ये पिन नंबर 5 पे अटैच है, यानी कि एक कैपेसिटर यहाँ पे लगा हुआ है, एक कैपेसिटर यहाँ पे लगा हुआ है, और 4 डायोड हमारे यहाँ पे लगे हुए हैं। और 4 डायोड के देखिए यहाँ पे J1 J2 लिखा हुआ है, यानी कि एरो का निशान बनना है जंपर का, तो ये जंपर लग के यहाँ पे आ रहा है। तो सबसे पहले स्टार्टिंग यहाँ से ही करते हैं। चलिए ये देखिए, तो सबसे पहले स्टार्टिंग करते हैं यहाँ से ही कि यहाँ पे हमारी वोल्टेज है। तो देख सकते हैं दोस्तों एसी के 26 वोल्टेज बिल्कुल सही आ रही है, जो कि ट्रांसफार्मर से आती है। उसके बाद देखेंगे दोस्तों मेन फिल्टर कैपेसिटर, एक फिल्टर कैपेसिटर यहाँ है, एक फिल्टर कैपेसिटर हमारा यहाँ पर है। तो यहाँ पे वोल्टेज चेक करेंगे, तो यहाँ पे तो कोई वोल्टेज नहीं मिल रही है, आप देख सकते हैं। और फिर दूसरे कैपेसिटर पे चेक करेंगे, तो देखिए दोस्तों इस कैपेसिटर पे वोल्टेज नहीं मिल रही। डायोड पे देखेंगे, एक एक पे आनी चाहिए, एक पे आनी चाहिए, तो डायोड पे ही हमें वोल्टेज नहीं मिल रही है। और यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों एक एसएमडी रेगुलेटर यहाँ लगा हुआ है प्लस वोल्टेज के लिए, एक माइनस का यहाँ लगा हुआ है 90। अब दोस्तों यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दो 4558 आईसी लगी हुई है, एक 4558 ये है, एक 4558 ये है, ये देखिए यहाँ तक साउंड है। अब 4558 की दोस्तों क्या होता है, पहले एक प्रॉब्लम ग्राउंड कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे ग्राउंड कर ली। इसकी पिन नंबर 4 पे क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे पिन नंबर 4 पे जो 4558 होती है उसकी -4 वोल्टेज मिलती है। तो यहाँ पे लगा के रखे हैं, देख सकते हो कोई भी वोल्टेज नहीं मिली। यहाँ पे एसएमडी आईसी है, पास से देखिए, ये डॉट है यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे ये है 4558 आईसी एसएमडी। अब यहाँ पे देखिए पिन नंबर 4 पे कोई भी वोल्टेज नहीं है, ठीक है। और पिन नंबर 8 पे मिलती है प्लस के 9 वोल्टेज, जो कि दोस्तों ये 1.3 वोल्टेज मिल रही है, जो कि ठीक नहीं है, ठीक है। तो ये वोल्टेज दोस्तों यहाँ पे हमारी प्रॉपर जब तक नहीं आएंगी, जब तक हमारी प्रॉब्लम बनी रहेगी। अभी क्या करेंगे दोस्तों, हम यहाँ पे वोल्टेज चेक करेंगे दोनों सेक्शन पे, इधर भी चेक कर लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे देख सकते हैं इधर भी नहीं आ रही है, और पिन नंबर 8 पे इस वाली आईसी पे चेक करते हैं, इस पे भी नहीं आ रही है। देखिए अब यहाँ पे दोस्तों एक आईसी और लगी हुई है, आप देख सकते हैं ये आईसी हमारी 7311 आईसी, ये हमारी साउंड को सेट करती है, मतलब कितने चैनल आए कितने गए। तो इस पे क्या होता है, ग्राउंड वाली पिन पे यहाँ पे लगा के, और पिन नंबर 14 जो होती है इसकी, वो दोस्तों वोल्टेज की होती है, तो 3.3 वोल्टेज की। तो यहाँ पे 2 वोल्ट मिल रही है, ये भी गलत है। तो दोस्तों ये वोल्टेज क्यों नहीं मिल रही, अब देखेंगे किस वजह से। यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए पास से दिखाइए, यहाँ पे देखिए एक आईसी डली हुई है, देख सकते हैं यहाँ पे एक आईसी डाल रखी है किसी ने, ये देखिए, और ये बाकी आईसी पुरानी है। अभी आईसी डाली होगी या फटी होगी तो दोस्तों वोल्टेज ड्रॉप हुई होगी, यानी कि शॉर्टिंग बनी होगी, और शॉर्टिंग बनती है तो या तो फ्यूज उड़ता है या जंपर उड़ता है। तो यहाँ पे जंपर तो दोस्तों है नहीं, यहाँ पे होंगे दोस्तों, हो सकते हैं फ्यूज हो सकते हैं। तो एक बार हम यहाँ से चेक करते हैं, थोड़ा सा सर्किट को सीधा कर लेते हैं। ये देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों दो फ्यूज यहाँ पे लगे हुए हैं, लेकिन हमारा जो काम है दोस्तों यहाँ पे है, 4 डायोड पे, यहाँ पे इधर की तरफ, ठीक है। तो हम यहाँ पे दोस्तों एक बार मल्टीमीटर को यहाँ रखते हैं, देखिए पास से देखिए। अब पहला फ्यूज चेक करते हैं, देखिए 13 वोल्टेज दिखा रहा है, जबकि ये बीप साउंड आना चाहिए था, यहाँ भी 13 दिखा रहा है। तो दोस्तों ये जो फ्यूज है हमारे ये ओपन हो चुके हैं, क्योंकि दोस्तों जब ये फ्यूज ओपन है, जब भी हमारी वोल्टेज नहीं आती है, तो पहले सेट को यहाँ से बंद करते हैं। सेट को बंद करा और इसे यहाँ से इस तरह से लेटा लेते हैं। यहाँ से पहले लीड निकाल लेंगे, या आप इसी तरह से काम कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, जिस तरह से आपको सही लगे। तो पहले यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, ये जो फ्यूज लगे हुए हैं इनको यहाँ से निकाल लेते हैं, इनको यहाँ से निकालने होंगे हमें। तो यहाँ से देख लीजिए, आप इधर से दिखाइए सर, ये देखिए ये फ्यूज हमने निकाल दिया, इसको यहाँ पे रख देते हैं, ठीक है। और अभी दूसरा फ्यूज भी निकालेंगे यहाँ से, ये देख सकते हैं ये हमने दोस्तों दूसरा फ्यूज भी यहाँ रख दिया है। चलिए एक बार इन्हें बाहर निकालने के बाद टेस्ट कर लेते हैं। ये देखिए ओपन है, यहाँ भी ओपन है।
तो दोस्तों ये जो फ्यूज उड़े हैं हमारे किस वजह से उड़े हैं, इसी वजह से उड़े थे जब इसमें शॉर्टिंग बनी थी। अब शॉर्टिंग बनने के बाद दोस्तों इसमें आईसी तो किसी ने डाल दी लेकिन वोल्टेज नहीं देखी, और उसके बाद हुआ क्या कि इसमें जो प्रॉब्लम बन गई मतलब इतनी बड़ी, ये इसी वजह से बनी। जब दोस्तों ऑडियो सेक्शन पे वोल्टेज नहीं जाएंगी तो दोस्तों दिक्कत बनेगी बनेगी। अब हमें करना क्या है दोस्तों, जो हमने ये फ्यूज यहाँ से हटाए हैं, या तो आपको दोस्तों सेम फ्यूज लगा देने हैं, या दोस्तों आप यहाँ पे वो भी कर सकते हैं जंपर भी। तो मेरे पास इस तरह के भी फ्यूज हैं, आप देख सकते हैं इस तरह के। और मेरे पास यहाँ पे मटेरियल में बड़े वाले जो इसके ही फ्यूज होते हैं वे भी हैं। तो मैं अभी थोड़ा सा वे फ्यूज निकाल करके अभी आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ से दोस्तों देख सकते हैं हमने ये फ्यूज ले लिए हैं। देखिए मेरे पास ये वायर फ्यूज हैं यहाँ पे ऑलरेडी, ये देख सकते हैं वायर फ्यूज हैं। और ये भी 3.5 एम्पेयर की रेटिंग है, और उसमें भी 3.5 एम्पेयर की रेटिंग थी। तो हमने ये फ्यूज ले लिए यहाँ से वायर फ्यूज। तो हम यहाँ पे दोस्तों वायर फ्यूज ही लगाएंगे। तो यहाँ से पीसीबी को साफ कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों कहाँ पे लगे हुए थे, हमारे यहाँ पे लगे हुए थे। तो पीसीबी को यहाँ से क्लीन करना होगा, ये क्लीन कर लिया है। अब यहाँ पे दोस्तों दोनों फ्यूज को हम इंस्टॉल करेंगे इसके अंदर। दोस्तों फॉल्ट जो है ना समझना होता है, ऐसे नहीं आप इधर जो चीज फूकी हुई दिख गई वो आपने चेंज कर दी। अब ये फूके हुए नहीं दिख रहे थे यहाँ पे, ये फूके हुए नहीं दिख रहे, तो सोचा कि चेंज मत करो। तो तुक्के वाला काम ना करो, ट्रैकिंग करना सीखो। बट ट्रैकिंग करना सीखोगे ना फॉल्ट, तो दोस्तों कभी मार नहीं खाओगे। किसी भी होम थिएटर हुआ, कोई भी सर्किट हुआ, उन चीजों में अगर दोस्तों ट्रैकिंग नहीं आएगी आपके पास करनी कि भाई कहाँ से क्या चीज शुरू हो रही है, क्या कंपोनेंट क्या काम कर रहा है, तो दोस्तों कभी आप मैकेनिक एक्सपर्ट मैकेनिक नहीं बन सकते हमारी तरह, ठीक है। तो ये चीजें काफी इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं सीखने की। तो अब यहाँ पे दोस्तों हमने ये फ्यूज लगा दिए, देख सकते हैं, ठीक है। अब इसको यहाँ से सोल्डर कर लेते हैं। तो यहाँ से हमें सोल्डर करना होगा। हमने ट्रैकिंग करके फॉल्ट निकाला, देख सकते हैं आप काफी सही तरीके से। इसकी एक्स्ट्रा लैग कट कर देंगे, एक्स्ट्रा लैग कट कर दी है। तो एक बार सेट को ऑन करते हैं, सेट को ऑन किया, और दोस्तों एक बार वोल्टेज चेक करेंगे फिर से। तो यहाँ से मल्टीमीटर रखा और फिर से वही वोल्टेज चेक करनी है जो मेन फिल्टर पे। तो अभी जो है बीप आ रहा है दोस्तों, सेट को ऑन ऑफ करते हैं। तो दोस्तों हमें यहाँ पे देखना पड़ेगा कि हमारा ट्रांसफार्मर है चला है या नहीं चला। एक मिनट, ये हमारा इधर हो गया था, अभी सेट ऑन नहीं हुआ था इसी वजह से कि ये दोस्तों हमारा यहाँ पे, एक मिनट, ये सीरीज बल्ब का जो है देख सकते हैं यहाँ पे सीरीज बल्ब अड़ गया था इसके अंदर, तो इसलिए अभी ऑन नहीं हुआ था। तो लेकिन जो हमारा सेट था पहले ऑन हो रहा था। अब वोल्टेज चेक करते हैं फिर से। तो देख सकते हैं दोस्तों मल्टीमीटर देखिए माइनस के 16 वोल्टेज आ चुके हैं, आप देखिए। और दूसरे कैपेसिटर वोल्टेज चेक करते हैं तो प्लस के 16 वोल्टेज आ चुके हैं। अब ये प्रोब ग्राउंड कर दी है, यहाँ पे पेंटाट्रॉन आईसी पे आ जाइए, देखिए पिन नंबर 4 पे वोल्टेज चेक करते हैं, देखिए कितनी आ रही है। ये देखिए माइनस के 9 वोल्टेज है। अब इसकी पिन नंबर 8 पे प्लस के 9 वोल्टेज होनी चाहिए। तो ये देख सकते हैं दोस्तों प्लस के 9 वोल्टेज बिल्कुल परफेक्ट है। अब दूसरी आईसी पे आ जाइए, यहाँ पे पिन नंबर 4 पे, तो ये देखिए माइनस के 9 वोल्टेज। अब पिन नंबर 8 पे आ जाइए, ये देखिए यहाँ पे, ये देखिए सही से लगाता हूँ पिन को, ये देखिए प्लस के 9 वोल्टेज यहाँ पे दिखाइए सर, पास से दिखाइए, 9 वोल्टेज हैं। अब यहाँ पे दिखा दीजिए आईसी की कौन सी, पिन नंबर 8 पे। तो यहाँ पे जो वोल्टेज होने चाहिए वो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से आ चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब दोस्तों सेट को एक बार ऑन करके देख लेते हैं। यहाँ से इसको करते हैं पैक और सेट को स्टैंड बाय से रिलीज करते हैं। सेट को स्टैंड बाय से रिलीज करेंगे, ऑक्स मोड पे लेके जाएंगे इसको, ऑक्स पे लेके जाते हैं, डीवीडी मोड पे है ये, काफी ज्यादा टाइट दब रहा है बटन। ये देखिए ऑक्स मोड पे आ चुका है। अब थोड़ी सी वॉइस बढ़ाते हैं और यहाँ से अब हम क्या करते हैं, सॉन्ग को प्ले करेंगे अभी। तो यहाँ से एनसीएस सॉन्ग प्लस बजाते हैं कोई भी। तो ये देखिए बेस आ चुकी है इसके अंदर, ये देखिए, और स्पीकर भी चल रहा है, ये देखिए, ये देखिए। अब मैं थोड़ी सी आवाज बढ़ा लेता हूँ यहाँ से,
ये देखिए, ये देखिए बेस चल रही है परफेक्ट तरीके से। ये देखिए, ये देखिए मैं यहाँ पे माइक को लगाता हूँ। ये देखिए, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं सॉन्ग में इसमें भी आवाज आ रही है, स्पीकर भी चल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारी बेस भी चल चुकी है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए, अब देखिए बेस आएगी, ये देखना, ये देखिए, ठीक है। और सैटेलाइट स्पीकर भी काम कर रहा है। ये देखिए, आवाज मंदी का तेज करके देख लेते हैं। ये देखिए, सारा काम हो रहा है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए एकदम परफेक्ट तरीके चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। दोस्तों हमारा सिस्टम बिल्कुल बढ़िया तरीके चल चुका है, सिर्फ ये 2 फ्यूज खराब थे, वोल्टेज प्रॉपर ना जा रही थी, और हमने वो वोल्टेज प्रॉपर बनाई है, और हमारा यहाँ जो सिस्टम है बिल्कुल अच्छे तरीके चल चुका है। आपको हमारा रिपेयरिंग करने का तरीका कैसा लगा प्लीज हमें कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चाहते हैं कि हम इंस्टीट्यूट खोलें और आपको अच्छे से ये चीजें सारी चीजें सिखाएं बहुत बढ़िया तकनीक तरीके से, तो प्लीज हमें कमेंट में करके जरूर बताएं। और आज के लिए इतने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय श्री राम दोस्तों।